हाय फ्रेंड्स, आज मैं आपको अपना नया कार्चर wd3 वैक्यूम क्लीनर दिखाऊंगा जो आज ही मुझे मिला है। आज ही मैंने परचेज़ किया है। ये देखिए wd3 कार्चर का wd3 वैक्यूम क्लीनर 1000 वॉट इसकी पावर, एनर्जी यूज़ 1000 वॉट और कंटेनर कैपेसिटी है 17 लीटर। इसकी सुपर सक्शन पावर एंड दिस इज द एसेसरीज विच कम विद दिस सेट। इधर भी वही कुछ दिया हुआ है। wd3 है, 1000 वोट एनर्जी यूज है और 17 लीटर है। एसेसरीज क्या क्या हैं इस बॉक्स के अंदर? फ्लोर नोजल फॉर वेट एंड ड्राई वैक्यूम, 2 होजिंग पाइप हैं बड़ा करने के लिए, होज है, सर्वाइक नोजल है, अप होजरी नोजल है, सक्शन ब्रश विद सॉफ्ट ब्रिसल्स है, फिल्टर और फिल्टर बैग्स हैं। और ये इसकी सारी डिटेल है। अब हम चलते हैं अपने कार्चर को खोलते हैं। नाउ लुकिंग दिस वन, दिस इज द सेटअप। नाउ ये हमारा इंस्ट्रक्शन मैनुअल, कैसे क्या करना है सब कुछ दिया हुआ है इसमें। वार्निंग। चलो अब देखते हैं बॉक्स के अंदर क्या क्या है। एक ये है हमारा, दिस वन, एंड these are the paper bags. Two extension pipes and the upholstery shell, one soft bristle, and this is for, ये है हमारा वेट ड्राइनिंग। सर्वाइक नोजल, and this for soft bristle, कारपेट, सोफा वगैरह के लिए। And this is for that upholstery nozzle. And now come the burst. And ये फ्लोर नोजल, और अब हम इसे रख देते हैं एक साइड। Now the turn is to see that. Look, this is the Karchar wd3. Tomorrow we will see its power.